हेलो मिस्टर एसवी जी, आप कहां पर हैं? आपका आने वाला फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठाइए और उनसे बात कर लीजिए। एसवी जी प्लीज पिक अप द कॉल। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे, आप जल्द से जल्द फोन उठाइए और उनसे बात कर लीजिए। किसी ने चाहने वाला आपको तहे दिल से याद कर रहा है। मिस्टर एसवी जी प्लीज पिक अप द कॉल।